अस्सलामुअलैकुम। तो जी कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह आप सब खैरियत से होंगे और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और आज का अपना व्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ मैं यहाँ से कि आज ना सुबह अपना नाश्ता बच्चों को करवाने के बाद और घर को वॉश कर लिया। और इतनी देर में जो थी ना फ्रिज की बर्फ़ जो थी वो पिघल चुकी थी। और मैंने क्या किया कि फिर जो है ना पूरा मेरा सिंक जो है वो बर्फ़ से भर गया था। तो इब्राहिम जो है ना इसको बर्फ़ बहुत पसंद है, हालांकि मैं इसको मना। तो खैर यहाँ पे जो फ्रिज थी मेरी इसको मैंने साफ़ कर लिया था, धो लिया था अच्छी तरह से। तो ना आप सबसे यहाँ पे एक रिक्वेस्ट करती जाऊँगी कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो पे कमेंट्स करके ज़रूर बताया करें कि आप वीडियो कहाँ से देख रहे हैं। और सर्दियाँ आने से पहले मेरा ख़्याल है सभी अपनी अपनी फ्रिज को क्लीन कर लेते हैं। और किस किस ने अपनी अपनी फ्रिज को क्लीन कर लिया है, क्योंकि सर्दियों से पहले पहले हम ये जो है ना इस तरह के कामों को कंप्लीट करने की कोशिश करते हैं। खैर मैंने ना क्रीम को देचके में डाल लिया और ना इसको अब मैं चूल्हे पे पकने के लिए रख दूँगी और साथ ही मैं ना खाने की तैयारी भी कर लूँगी। तो मैं यहाँ पे ना बना रही थी अचारी आलू की रेसिपी। तो ये बहुत मज़े के बनते हैं और बहुत जल्दी जल्दी बन जाते हैं। तो मैंने इसके लिए फिर क्या किया था, कढ़ाई में मैंने कुछ ऑयल डाला है और इसमें मैंने राई दाना और ज़ीरा डाल के इसको थोड़ा सा जो है ना वो हल्का सा भुना। और फिर आंच फुल तेज़ करके ना इसमें मैंने आलू की कतलियाँ काट के तो ये डाल दी।